તમામ મિત્રોને ચલંગડા માટે હું ઉભા થવા માટે વિનંતી કરીશું. મિત્રો, આજે આપણે જે કાર્યક્રમ અહીંયા નિહાળવા જઈ રહ્યા છીએ, મ્યુઝિકનો કાર્યક્રમ છે. આપ સૌને ખૂબ મજા આવશે. અને આ કાર્યક્રમની અંદર સુરતના જે કલાકારો છે તેને આપણે નિહાળવાના છીએ. સુરતના એવા કલાકારો છે જે બહુ પ્રોફેશનલ કલાકાર નથી, પણ બિઝનેસમેન છે, ડોક્ટર છે, વકીલ છે, તમામ ક્ષેત્રના લોકો અહીંયા આજે સંગીત કાર્યક્રમ કરવા જઈ રહ્યા છે અને આપ સૌએ માણવાનો છે. અને અમને ખૂબ આનંદ થાય છે આપ ખૂબ મોટી સંખ્યાની અંદર આપ સૌ ઉપસ્થિત છો. સૌથી પહેલા તો હું રિદ્ધિશ કુમારજી પ્રેઝન્ટ આ કાર્યક્રમ છે એમના વતી હું આપ સૌનું દિલથી આભાર વ્યક્ત કરી છું અને સ્વાગત કરું છું. તો હવે આપણે કાર્યક્રમની શરૂઆત કરીએ અને સૌથી પહેલા લઈને આવી રહ્યા છે મેરે રંગ મે સિંગર ભાવિન પંડ્યા. હેલો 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 ચાંદ સિતારે
સંગીતાજી લઈને આવી રહ્યા છે બડે અચ્છે લગતે હૈ સોંગ. થેન્ક યુ. Yeah.
દોસ્તો, આપ સૌનો ફરતી એક વખત હાર્દિક અભિવાદન. આજે આપણે બપુ મ્યુઝિક્સ ની સાથે છે અને સરસ મજાના ગીતો ની સાથે છે. આ બપુ કેમ છો? કેટલા બધા વર્ષે આપણે ભેગા થયા પાછા રંગમંચ પર. દોસ્તો, મને બહુ જ આનંદ છે એ વાતનો કે આજે અત્યારે આપ અહીં જે આ કાર્યક્રમ જોઈ રહ્યા છો તેની સાથે સાથે દુનિયાભરમાં આ કાર્યક્રમનું જીવંત પ્રસારણ થઈ રહ્યું છે. એન્ડ પ્લીઝ વેલકમ યામિની બેન સુખડિયા, શી ઇઝ ડિરેક્ટર ઓફ ધેટ જોબ. અને આ એક્ઝોટિક વેબ મીડિયા પર ફેસબુકનું પેજ આપણે લાઇક કરવાનું છે અને આ લાઈવ પ્રોગ્રામ આપ આ હોલમાં બેઠા બેઠા પણ જોઈ શકશો. અને તમે જે મિત્રોને આ મેસેજ મોકલવા માંગતા હો તેમને પણ આપી શકશો. પણ ટુમોરો ઓનવર્ડ ઇટ વિલ બી અવેલેબલ ઓન યુટ્યુબ ઓલ્સો અને એમની વેબસાઇટ પર પણ જશે. પ્લીઝ, આપણે યામિનીબેન બહુ સુંદર કામ કરી રહ્યા છે. એમને તમે એક આંકડો કહીશ તો તમે ખુશ થઈ જશો. એમને આ ચેનલના જે વ્યુઅર્સ છે તેની સંખ્યા 20 લાખ છે. થેન્ક યુ નરેશભાઈ. નરેશભાઈ જરા લેટ આવ્યા એટલે એમનો એમનું કામ મેં કર્યું. એક્ચુઅલી એન્કર પાર્ટ આજે એમનો છે, મારો નથી. પણ ઇમરજન્સીમાં મેં આ કાર્યક્રમને સાચવ્યો છે અને હવે ગીત લઈને આવી રહ્યા છે મિનેશ જૈન એન્ડ શીતલ મહેતા, જે રફી એન્ડ લતાનું સોંગ ગાશે, તેરી આંખો કે શિવા. થેન્ક યુ. દોસ્તો, આ ગીત જે લતાજીએ પણ ગાયું હતું, રફી સાહેબે પણ ગાયું હતું, મદન મોહનની એક મઝાની ગઝલ છે. આવો અમે સાંભળીએ, તેરી આંખો કે સિવા દુનિયા મે રખા ક્યા હૈ. ye roote sukh hatle
आजाद की वो रचना जिसमें किशोर दा कहते थे राजू ओ राजू। हम
आपने कमल जी ने गाया राजू और राजू और अब जब आने वाले गायक कलाकार है उनका ही नाम भी राजू है। लेकिन उससे पहले एक वाक्या सुनिए। वाक्या ऐसा है कि जब पंचम उसका नाम था वो हार्डली 16-17 साल के होंगे और अपने पिताजी को वो हमेशा जो भी धुन बनाते थे सचिन दा उनको वो तबले पे संगत किया करते थे इसलिए उसका घर का नाम था तबलू और तबलू और पिताजी साथ बैठ करके कुछ रियाज कर रहे थे। महमूद साहब गए और महमूद साहब ने जाकर के पांव छू करके सचिन देव वर्मन साहब को कहा कि आपकी मैं फिल्म बनाने जा रहा हूं कृपया आप मेरी फिल्म में संगीत दीजिए। वर्मन साहब ने कहा कि 3-4 साल के बाद मैं वक्त दे सकता हूं बिल्कुल वक्त नहीं है और मैं एक वक्त एक ही फिल्म पे काम करता हूं। तो महमूद साहब तो चले गए। आभास करके सुतरने के बाद उनको याद आया कि वो तबलू बैठा हुआ है। वो वापस गए और उनको कहा कि तबलू बाहर आ जा, देखो हम तो युवा है, ये पिताजी है, आप मेरे म्यूजिक डायरेक्टर बन जाओ। पंचम ने कहा कि पिताजी अगर कहते हैं तो मैं कर लूंगा। पिताजी ने यस कहा और वहां से हमें एक बेहतरीन संगीतकार मिला जिसका नाम था राहुल देवगर्दम। और वो मिले तो कैसे मिले आप जानते हैं, वहां से शुरू हुई बात अर्ली 60s से 94 तक वो चलती रही और उन्होंने जो काम किया कभी किसी ने न किया इतना बेहतरीन किया। उनकी दूसरी ही फिल्म थी भूत बंगला, राजू जी पेश करने जा रहे हैं भूत बंगला की वो कहानी जो कि मजरूर साहब ने लिखी थी, किशोर दा ने गाई थी महमूद साहब के लिए और उस फिल्म के गाने जो सिर्फ दूसरी ही फिल्म थी उस साल पूरी साल हिट रहे और इमिडिएटली आई थी तीसरी मंजिल और वहां से आसमान पर पहुंच गए थे राहुल देवन। आइए सुनते हैं भूत बंगला की वो रचना जो कभी पुरानी नहीं होती। आइए सुनते हैं राजू जी से। जागो सोने वालों सुनो मेरी कहानी, जागो सोने वालों सुनो मेरी कहानी। जागो सोने वालों सुनो मेरी Thank you.
दोस्तों राजू साहब ने हमें बुद्ध बंगला के वो दिन याद करवाए, और जब भी आप गांधी स्मृति के मंच पे है पप्पू जी, पप्पू इज वेरी हार्ड फैन ऑफ आदि बर्मन। मुझे याद है बर्मन दादा का निधन होने के बाद सालों साल तक आपने बर्मन जी के स्पेशल प्रोग्राम उनके जन्मदिन पर भी और उनकी पुण्यतिथि पर भी सालों साल करते रहे हैं। पप्पू थैंक यू फॉर दैट, वी कैन नेवर फॉरगेट दैट ग्रेट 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 टाइम। उनका जो कंट्रोल है ओवर दी सिस्टम इज सिंपली वंडरफुल। तो दोस्तों हमने सुना जूनियर बर्मन का यानी पंचम का या एक बेहतरीन रचना, आइए सीनियर बर्मन को भी याद करते हैं, वंदन करते हैं। सचिन देव बर्मन जो कि खुद ही राजकुमार थे, उनका गाना लेकर के आ रही है हमारे होनहार गायिका, कृपया उनको तालियों से स्वागत कीजिए अनुपा शाह। आइए अनुपा जी, आप लेकर के आई है एक ऐसी रचना जो कभी पुरानी नहीं होती, लता जी ने गाई थी उसे बेहतरीन रचना और सचिन देव बर्मन की याद। चांदी तेरे बिन या
दोस्तों ये थी पेइंग गेस्ट की वो बेहतरीन रचना और ये यादव का और बेहतरीन संगीत का सिलसिला आगे बढ़ेगा। उससे पहले मैं आपको याद करवाना चाहता हूँ कि हमारी जो श्रेणी है संगीत सरिता संगम का ये छठा प्रोग्राम है और पंचम ग्रुप जो है उसका आज 74th परफॉर्मेंस है। यानी बहुत जल्दी हम सदी की तरफ जा रहे हैं, बेहतरीन कलाकारों को इकट्ठा करके उनको रंगमंच देने का जो उपक्रम है वो आज जा रहा है लाइव फेसबुक पे। उसके लिए आपको जाना होगा एक्सोटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल फेसबुक के पेज को, आप लाइक कर सकते हैं, आप आपकी कमेंट्स वगैरह भी हमें दे सकते हैं। तो आइए सुनते हैं इसी बेहतरीन गानों के सिलसिले में शैलेंद्र सिंह की आवाज वाला एक गाना पेश करेंगे, केतन देसाई। केतन जी पेश करेंगे जमाने को दिखाना है, और क्या दिखाना है, होगा तुमसे प्यारा कौन ये दिखाना है। आइए सुनते हैं केतन देसाई को। Thank you.
जी ने पेश की ये रचना फिल्म के जमाने को दिखाना है और अब ऐसे एक रचने को याद करता है। दोस्तों जब से ये जगत बना, जब से ये दुनिया बनी, तब से पुरुष कर रहा है अपने प्रियतमा का कितना इतिहास, कितना अनति सरस कदाच कोई बखान नहीं हो सके। आप संभाव सो इन्हें रवि अगल जी जो मुकेश स्पेशलिस्ट है आज तो गाशे पक्कज उदास साहेब आवाज में अने अनुपा जी एमना साथी बनीने आवशे जो के साधना सरगम मैडम गायु हतु अपने याद हशे मोहरणनु संगीत वंडरफुल म्यूजिक इट वॉज जे समय बीती गया छता पण आपणने याद रह्यु छे अने आ कविता पर जरा ध्यान आपजो जे कहे छे ना गजरे की धार न मोती हो के हार तुम कितनी सुंदर हो तुम कितनी सुंदर हो। हेलो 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 स्वागत कीजिए रिद्धिश श्री कुमार जी। रिद्धिश जी कृपया आइए और हमारी टीम के होनहार कलाकार आदि तो सुनने को हमेशा दिल चाहता है ऐसी है डॉक्टर मीता कापड़िया और आप गाने जा रहे हैं एक ऐसा दो गाना जो कभी कभी पुराना नहीं हुआ। वो जब 60s में आया था मनोज कुमार गा रहे थे हरियाली और रास्ता माला सिन्हा के साथ
आज तक हमारे दिल में गूंजता रहता है वो है संगीत जो शंकर जयकिशन का है और पप्पू और उनकी टीम के मेलोडी उसके साथ जब मिलेगी तो सुनेंगे। आइए सुनते हैं, इनवाइट करते हैं रितेश जी और डॉक्टर मीता को, प्लीज वेलकम देम, दे आर द सीनियर मोस्ट पीपल हियर विद अस। और लता जी और मुकेश जी का ये दो गाना सुनिए जो कि शैलेंद्र जी ने लिखा था शंकर जयकिशन की धुन पर। Thank you.
थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच. ये तो होना ही था. मैंने आपको बताया था कि दे वर द मास्टर्स ऑफ द मेलोडी शंकर एंड जयकिशन, और आप देखिए पप्पू जी की टीम ने भी कितने बेहतरीन तरीके से उसको किया. तो हमने याद किया शंकर जयकिशन को और राहुल देव बर्मन साहब को. आरती की कई यादगार रचनाएं ऐसी थी जो कि आपने एक फिल्म में दी थी जिसका नाम था हम किसी से कम नहीं. लेकिन देखिए ये आरती बर्मन की खासियत थी कि अगर वेस्टर्न म्यूजिक में वो मास्टर थे तो वो इंडियन क्लासिकल में भी उतने ही माहिर थे. आइए उसी फिल्म से लेते हैं एक कव्वाली को जो कि भारत का एक ऐसा संस्करण है जो पूरी दुनिया में सुना है. आइए इनवाइट करते हैं जिग्नेश मिस्त्री और अनुपा जी को. आप गाएंगे मोहम्मद रफी और आशा जी ने गाई हुई ये बेहतरीन रचना फिल्म हम किसी से कम नहीं से है अगर दुश्मन जमाना तो डर है. आज तो दुनिया
तो दुनिया नहीं हम नहीं हम नहीं कोई आए कोई हम किसी से कम नहीं कम नहीं है मगर दुश्मन जमाना कम नहीं कम नहीं है मगर दुश्मन दुश्मन और दोस्तों हमने राहुल बर्मन की बात की, शंकर जयकिशन साहब की बात की, तो कैसे रह सकते हैं वो भी नैयर की बात करें बगैर। नैयर दान के पास एक सुवर्ण स्पर्श था। इस गोल्डन टच वॉज गिवन टू एट वन टाइम मैडम शमशाद बेगम और उसी गोल्डन टच से निखरी थी आशा जी। कितनी फिल्में कितने गाने और आशा जी यादगार बने क्योंकि वो संगीत था वो भी नैयर साहब का। आइए उन्हीं की एक बेहतरीन रचना सुनते हैं। अभी जैसे सुने जैसे कि रफी साहब और आशा जी की रचना अभी लेकर के आ रहे हैं हमारे कलाकार मिनेश जैन और संगीता गामी। एस एच बिहारी के बोल है, ओपी नैयर का संगीत है, शम्मी कपूर और खूबसूरत शर्मिला टैगोर के लिए। कृपया ये संगीत में हमारे पप्पू जी सितार के पीस कैसे बजाते हैं उस पर आपका ध्यान रहे। बेहतरीन सितार बजाई गई थी इस गाने में और उसे पेश करेंगे। सुनते हैं ये गाना, फिर है कश्मीर की गली। Oh,
यादगार रचना जो कि ओपी नैयर साहब के म्यूजिक में बनी थी।
मैं आपको ले जाना चाहता हूँ 50s के एंड में, 58-59 का एक जमाना होगा, मुंबई के रेडियो क्लब में एक लाइव प्रोग्राम हो रहा था जिसमें गा रही थी खुद लता मंगेशकर। लेकिन लता जी के गाने से भी ज्यादा एक बच्चा जो कि मैंडोलिन बजाता था, 9 साल का था, उस पर ज्यादा लोगों की नजर जाती थी। तो प्रोग्राम खत्म होने पर लता जी ने उनको बुलाया और बेटा कहे आप क्या करते हो, बेटे कहाँ से आते हो? पता चला कि वो झुग्गी से, झोपड़पट्टी से आते थे लेकिन बेहतरीन बजाते थे। और इतना छोटा बच्चा लता जी को संगत कर रहा है, लोग बहुत खुश थे। लता जी ने उनको पूछा कि कहाँ से संगीत सीखते हो, आगे सीखना है? मेरे पिताजी की एक संगीत शाला है, उसमें आ जाओ। नाम क्या है? बेटे ने कहा लक्ष्मीकांत। और लक्ष्मीकांत जी लता जी के इंस्टीट्यूट में बच्चे से होकर के बड़े हुए, वहां तक पढ़े, संगीत को पढ़े, और उनको वहां से एक साथी मिला जिसका नाम था प्यारे लाल। और लक्ष्मीकांत और प्यारे लाल ने आकर के जो काम किया वो बेनमून है। आप मानोगे 659 भारत में सबसे ज्यादा फिल्मों में संगीत देने का उनका विक्रम है, क्योंकि उनके पीछे थी लता मंगेशकर। आइए उसी लक्ष्मीकांत प्यारे लाल की एक बेहतरीन रचना सुनते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि मुकेश जी वो दर्द के सुर के गायक थे, यहाँ पर एक गजल जो कि राजा मेहदी अली खान साहब ने लिखी थी, लक्ष्मीकांत प्यारे लाल ने बेहतरीन उसकी तर्ज बनाई थी, और पेश करेंगे हमारे सीनियर आर्टिस्ट रिद्धिश श्री कुमार जी। फिल्म का नाम है अनीता। आइए सुनते हैं ये यादगार गजल है, दर्द के सुर है, मुकेश जी को दोहराएंगे रिद्धिश जी। हेलो हेलो
दोस्तों ये एक जमाना था जबकि महान संगीतकार थे, लेकिन आज के दिन जो संगीत है, जो गाने हैं, वो जब पॉपुलर होते हैं तो क्या होता है। याद कीजिए श्रेया घोषाल को और अरिजीत सिंह को, क्या शौहरत है उनकी। उनकी एक फिल्म का गाना अगर चल जाता है तो हैप्पी न्यू ईयर नाम की फिल्म 300 करोड़ तक पहुंच जाती है। आइए शाहरुख खान साहब की इस बात को ही आज यहाँ पर दोहराने के लिए आ रहे थे हमारे बहुत ही होनहार ऐसा कपल राकेश कपड़िया एंड डॉक्टर मीता कपड़िया। अब पेश करने जा रहे हैं श्रेया जी और अरिजीत को फिल्म हैप्पी न्यू ईयर का ये गाना, जो कि हमारे आज के प्रोग्राम की बिल्कुल सिर बदलने वाला गाना होगा। आइए सुनते हैं मनवा लागे। Thank you.
थैंक यू। तो दोस्तों ये रचना थी हैप्पी न्यू ईयर की और यहाँ पर उसे पेश की हमारे कापड़िया परिवार ने, राकेश जी और डॉक्टर मीता ने। और आइए अब सुनते हैं एक गाना फिर बाकी से। केतन देसाई और अनुपा जी पेश करने जा रहे हैं अमित कुमार और अनुराधा पौड़वाल की गाई हुई है रचना, फिल्म है बाकी। It's right.
दोस्तों ये रचना थी फिर बाकी की और आइए सुनते हैं एक और रचना राहुल देव बर्मन की। अली बर्मन ने ये गाने बनाए थे फिल्म आपकी कसम के लिए। आपको याद होगा वो एक जमाना था जो राजेश खन्ना साहब ने सिर्फ 18 महीने में एक साथ इतनी सफल फिल्में दी थी जो कि विश्व का एक विक्रम बन गया। और आइए ये रचना किशोर कुमार जब गा रहे थे राजेश खन्ना के लिए, फिल्म के क्लाइमेक्स में आती थी और उसे देख करके हम काफी परेशान होते थे, आंसू में से आंसू बहते थे। कमल उपाध्याय जी पेश करेंगे किशोर कुमार की वो रचना आपकी कसम से। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मका वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकान वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकान वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। चलता ही रहता है, रुकता नहीं,
एक पल में ये आगे निकल जाता है, आदमी ठीक से देख पाता नहीं, और पलते पे मंजिल बदल जाता है। एक बार चले जाते हैं जो दिन रात सुबह शाम, ओ ओ दिन नहीं आते, ओ दिन नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मौका, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। थैंक यू। तो दोस्तों ये रचना थी राहुल बर्मन की, कंपोज की गई राजेश खन्ना साहब के लिए अपना आपकी कसम से। और आपके जो गाना आ रहा है वो राहुल देव बर्मन की धमाल है, और आशा जी के साथ की हुई ये धमाल की रचना सिर्फ आरडी ही कर सकते हैं। ये थी फिल्म अपना देश से, डॉक्टर राजेश ससकिया जी और डॉक्टर मिता कापड़िया यहाँ पर उसे पेश करने जा रहे हैं। दो दिन पहले जिसका 87th बर्थडे था, ऐसे हमारे देश के महान उद्घोषक अमित साहनी साहब को याद करते हैं। ये गाना जब भी वो पेश करते थे रेडियो पे, तब वो बोल रहे थे ये सुरीली आवाज है लता मंगेशकर की, माफ कीजिए आशा भोसले की, और उसके साथ हांफने वाले जो है वो है खुद राहुल देव बर्मन। आइए सुनते हैं उस रचना को, वंदन करते हैं अमित साहनी साहब को फिल्म अपना देश की ये रचना दोनों डॉक्टर साहब से। Thank you.
जो गाना आ रहा है वो एक बेहतरीन गजल का है, गजल जो कि मदन मोहन जी ने कंपोज की, गजल जो कि लता जी ने गाई और कैफी आजमी साहब ने अपने बेमिसाल शेर इस पर पेश किए थे। फिल्म का नाम है हकीकत। हकीकत की ये गजल हमारी अनुपा जी पेश करें, उससे पहले मुझे कुछ मैसेजेस आपसे मिल रहे हैं। वो पूछ रहे हैं कि फेसबुक पे अगर लाइव देखना है तो क्या करना है। मैं आपको कहूँ, फेसबुक पे आपको एक पेज पे जाना है जिसका नाम है एक्सोटिक, EXOTIC, एक्सोटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल। वो वहां पर जाने के बाद आपको वो पेज को लाइक करना होगा, तब आप उसे लाइव देख पाएंगे। आप जैसे कि जानते हैं ये सैटेलाइट से जाता है, इसलिए यहाँ जो एक्शंस है वो कुछ सेकंड्स पीछे वहां पर चलते हैं, उसे डिले कहते हैं। वो थोड़ा सा डिले से आप जा सकते हैं, उसमें आप आपकी कमेंट्स वगैरह भी दे सकते हैं। बहुत सारे लोग एक साथ ये प्रोग्राम जो कि हम गांधी स्मृति भवन सूरत के मंच पे कर रहे हैं, एक साथ दुनिया भर में अभी देख रहे हैं, उन सब का हम शुक्रगुजार हैं। आइए सुनते हैं यह बेहतरीन रचना जो कि लता जी ने गाई और बेहतरीन ढंग से उसे कंपोज की थी मदन मोहन साहब। जरा सी आहट होती है तो दिल ये सोचता है कहीं ये वो तो नहीं, कहीं ये वो तो नहीं। अनुपाशा जरा सी आहट
आपको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था एंड शी वाज फेसिंग कैंसर। आपने अमरीका जाकर के सुनील दत्त साहब ने बहुत कुछ कोशिश की, लेकिन बैक अच्छा लगता था, फिर से आप बीमार होने लगी थी। उनकी एक ही मात्र ख्वाहिश बाकी रही थी जीवन में कि उनका बेटा फिल्मों का हीरो बने। उनको फिल्म भी मिली थी और वो फिल्म कर रहे थे। उनकी पहली फिल्म रिलीज होने के 4 दिन बाकी थे और नरगिस जी की आखिरी सांस आ गई। उनको एक तमन्ना उनकी बाकी रह गई कि मेरा बेटो जाकर के स्क्रीन पे दिखे और हीरो बने, वो नहीं देख पाई। इतने सालों के बाद उनके बेटे पर जब फिल्म बनी संजू नाम की, वो फिल्म दुनिया में भारत में सबसे ज्यादा फिल्मों का रिकॉर्ड कर गई। ऐसी फिल्म को याद करते हैं, वो फिल्म थी रॉकी, जिसका जब प्रीमियर शो हुआ था उस वक्त एक कुर्सी खाली रखी गई थी। माना जाता है कि नरगिस जी आकर के वहां बैठी होगी अपने बेटे को आशीष देने के लिए। आइए रॉकी की इस रचना को सुनते हैं। किशोर कुमार और लता जी ने उसे गाया था। यहाँ पर पेश करेंगे राजू शाह और संगीता कामी। क्या यही प्यार है? जवाब है हाँ, यही प्यार है। वंदन करते हैं उस महान कलाकार को, नरगिस जी को। क्या यही प्यार
बहुत छोटी थी गुड़िया रानी थी उस वक्त बार बार ये पूछा करती थी कि पापा हम हिंदू क्या है, हम हिंदू क्यों है, आपके दादाजी क्यों हिंदू थे, उससे पहले हिंदू धर्म आया उससे पहले हम क्या थे। और जवाब हमें मिलता है साहिब लुधियानवी के कलाम से, जो कि बी आर चोपड़ा साहब की धुन का पुल में एक छोटे बच्चे के लिए बना हुआ गाना आपने पेश किया था, मोहम्मद रफी साहब ने उसे गाया था। साहिब साहब को वंदन करते हुए उनकी ये पहले शेर ही सुनिए जो कहता है, तो हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान के औलाद है इंसान बनेगा। ये धर्म वगैरह हमें अगर जुड़ता है उससे तो ये सही है, लेकिन आपस में अगर हमको एक दूसरे से अलग करता है तो वो धर्म नहीं है और कुछ भी हो सकता है। आइए इनवाइट करते हैं रवि अगर जी को, जो कि मोहम्मद रफी साहब के ये बेहतरीन रचना हमें सुनाने जा रहे हैं, फिर बी आर चोपड़ा साहब की धुन का फूल। आइए सब, चोपड़ा साहब ने जो भी फिल्में बनाई कोई अच्छा सा मैसेज लेकर के बनाई, यहाँ पर यह मैसेज था तो इंसान के औलाद है इंसान बनेगा। रवि साहब से पूछते हैं। Thank you.
बनेगा तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा इंसान की औलाद है इंसान बनेगा Thank you.
के पास अपना संगीत होता है और भारत के पास जो है खासतौर पे हमारे लोक संगीत में जो है वो दुनिया में किसी के पास ना हो इतना बड़ा खजाना है। हमारी कितनी बोलियां, कितनी भाषा और हमारे कितने नृत्य फोक में, एफओएल के फोक में जो है वो दुनिया में सबसे बड़ा खजाना हमारे पास है। ऐसा ये गाना जब भी सुनते हैं तब मुंह में पानी भी आता है और साथ साथ हम याद करते हैं उत्तर प्रदेश के वो गंगा किनारे वाले को। आइए वो गाना पेश करने जा रहे हैं भावी पंड्या, जो कि किशोर कुमार साहब ने गाया था अमिताभ बच्चन के लिए फिल्म थी। आइए सुनते हैं खई के पान बनारस वाला। अरे
रंग का रंग जमा हो चका चक फिर लो पार जवान। अरे अहिसा झटका लगे जी आप पुनर्जन्म होए जाए खै के पान बनारस वाला Thank you.
वेरी वेल डन भाभी, दैट वाज वंडरफुल। और दोस्तों आइए इसी दौर में जाते हैं एक नए गाने पर, जैसे कि अभी किशोर कुमार साहब को दोहराएगा भाविन पंड्या के द्वारा, और केतन देसाई दोहराने जा रहे हैं राहत फतेह अली खान साहब को। फिल्म का नाम है बादशाह। आइए सुनते हैं ये रचना, मेरे रस के कमर, जो कि आजकल बड़ी ही पॉपुलर रचना। हेलो, फिल्म का नाम भी काफी है। यह फिल्म
बच्चन साहब की शराबी। राजू शाह और संगीता का भी पेश करने जा रहे हैं किशोर कुमार और आशा जी की गाई हुई है रचना फिल्म शराबी से इतना हो गई इंतजार। Thank you.
या कोई प्यार बात की डाला
साहब की रचना थी, आपने गाया भी था, संगीत भी दिया था, फिल्म थी सत्यमेव जयते। केतन देसाई और अनुपा शाह पेश करने जा रहे हैं उसकी एक यादगार रचना जो कि है दिल में हो तुम सत्यमेव जयते। Yeah.
कुछ तीन चार गाने बाकी है और सुनते हैं रिद्धिश जी की प्रखंड पिताजी के साथ एक अलग सी रचना है। ये एक कव्वाली नुमा रचना है जो कि शंकर जयकिशन ने बनाई थी राज कपूर साहब के लिए। फिल्म का नाम था मेरा नाम जोकर। आइए सुनते हैं मुकेश जी और लता जी की गाई हुई इस रचना को।
रितेश जी और डॉक्टर मिता के स्वागत है। मेरा नाम जो है दाग न लग जाए। Thank you.
आइए प्लीज या फ्रेंड्स, ये कैसा गाना जहां की दादाजी के तीन महान साथी एक साथ जब गा रहे हो तो क्या माहौल होगा, उसका रिकॉर्डिंग का भी थोड़ा सा सोचिए। जब मोहम्मद रफी साहब भी गा रहे हैं, किशोर कुमार भी गा रहे हैं और मुकेश जी भी गा रहे हैं, दादाजी के तीन महान साथी एक साथ, फिर थी अमर अकबर और रिद्धिश भाई श्री कुमार, साकी शेख, मनीष भाई चावड़ा और संगीत अकामित पेश करने जा रहे हैं यह रचना जो कि कभी पुरानी नहीं होती, बेहतरीन संगीत लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का। आइए सुनते हैं ए ए ए ट्रिपल ए मार अमर अकबर एंथनी। हम सच बोला है तो हमको तुमसे हो गया है प्यार प्यार, बोलो तो बोलो तो मर जाए, हमको तुमसे हो गया है प्यार प्यार, बोलो तो बोलो तो मर जाए, हो गया है प्यार क्या करें।
प्यार क्या करे बोलो तो जिए बोलो तो मर जाए हमको तुझसे हो गया है प्यार क्या करे ફેસબુક પર પણ આપને જણાવ્યું છે તે પેજ પર જશો તો ધેટ ઇઝ વેરી મચ અવેલેબલ. હાજી સર, સમય ઓછો છે, આપ આવી જાઓ, મને વાંધો નથી, પ્લીઝ આવી જાઓ. પપ્પુ પ્લીઝ વેઇટ કરો. Okay, we have the last one from Mohammad Rabi Sahib. Hast chako, tum jo mil gaye ho. Last song hai. 5 minute deso to sir. तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है जहां मिल गया Thank you.
भटके हुए नहीं को